अभी जो इन दिनों देखा जा रहा है कि जो सर्दी खांसी बुखार है उसके मरीज़ ज़्यादा संख्या में आ रहे हैं ओपीडी में। इस तरह के जो केसेज़ हैं उसके लिए हम निगरानी रख रहे हैं कि जो भी इस तरह के अभी जो इन दिनों देखा जा रहा है कि जो सर्दी खांसी बुखार है उसके मरीज़ ज़्यादा संख्या में आ रहे हैं ओपीडी में। इस तरह के जो केसेज़ हैं उसके लिए हम निगरानी रख रहे हैं कि जो भी इस तरह के केसेज़ आ रहे हैं जिस एरिया में आ रहे हैं वहाँ पर किस तरह का ट्रेंड है। इसके अलावा हमने सभी को निर्देश कर दिया है कि सभी आशा सहयोगी एएनएम के माध्यम से घर घर जाके सर्वे करवा रहे हैं और जो सिम्टोमेटिक केसेज़ हैं उनको हम दवा घर पर दिलवा रहे हैं ताकि वो बीमारी है उनकी ठीक हो जाए, बीमारी किसी तरह की फैले नहीं। इसके अलावा जो हमारे पास लोगों को हम निर्देश भी दे रहे हैं कि अगर आवश्यकता हो तो ही घर से बाहर निकलें और जो प्रोटोकॉल है उसको फॉलो करें। सर कौन सा वायरस है, किस तरह से इफेक्ट कर रहा है? ये अभी नया म्यूटेंट वायरस है जिसकी अभी जीनोम सीक्वेंसिंग की है, उसमें पता चला कि H3N2 जो नया वायरस है इसके कारण से ये इस तरह की समस्या हो रही है। तो अभी तक अजमेर ज़िले में इस तरह का कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ है जिससे ऐसी कोई घबराने की आवश्यकता अजमेर ज़िले में नहीं है। सर कोरोना भी धीरे धीरे वापस बिल्कुल डेफिनेटली कोरोना तो अब जो है अपने धीरे धीरे जो है कोरोना के केसेज आए हैं। अभी अजमेर ज़िले में 10 तारीख के लगभग था जो एक केस आया था पॉजिटिव, उसके बाद से अभी तक अजमेर ज़िले में कोई केस नहीं है। लेकिन सर्दी खांसी बुखार है उसके रोगी जरूर पड़े। ठीक सर।